हेलो दोस्तों, आज हम जानेंगे मॉन्टेर एलसी के बारे में। यहाँ पर हम जानेंगे इसके यूज़ के बारे में कि मतलब इसका यूज़ कहाँ कहाँ पर किया जाता है और इसकी डोज के बारे में। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो मॉन्टेर एलसी में दो मेडिसिन का कॉम्बिनेशन होता है। इसके अंदर पहली होती है मोंटिलुकास्ट और दूसरी होती है लीवोसिट्राज़ाइन। तो मोंटिलुकास्ट एक ल्यूकोट्राइन रिसेप्टर एगोनिस्ट मेडिसिन होती है, जबकि लीवोसिट्राज़ाइन जो कि एक एंटाहिस्टामिन ड्रग होती है। तो मॉन्टेर एलसी दो मेडिसिन के कॉम्बिनेशन से बनी होती है। मॉन्टेर एलसी मार्केट में अलग अलग ब्रांड नेम से मिलती है, जैसे कि मोंटिना एल, लिवोसेट एम, मॉन्टेक एलसी एंड मॉन्टिकॉप। तो इन सभी में मोंटिलुकास्ट और लेवोसिट्राज़ाइन मौजूद होता है। अब जान लेते हैं मॉन्टेर एलसी के यूज़ के बारे में। तो इसका पहला यूज़ एलर्जिक रिनाइटिस में किया जाता है। एलर्जिक रिनाइटिस के कौन कौन से सिम्टम्स होते हैं, जैसे एलर्जी के कारण आँख का लाल हो जाना, गले में ईचिंग होना, कान के अंदर ईचिंग होना, मुंह से सांस लेने पर स्नोरिंग होना, हेडेक होना, नाक से छींक का आना या नाक से पानी गिरना। तो ये कुछ रिनाइटिस के सिम्टम्स होते हैं। इसके अलावा ब्रोंकियल एस्थमा में इसका यूज़ होता है। ब्रोंकियल एस्थमा में जो सांस की नली में स्मूथ मसल होती है कि वो टाइट होकर सिकुड़ जाती है और सांस की नली के अंदर इन्फ्लामेशन हो जाता है, जिससे सांस की नली जो होती है वो सिकुड़ जाती है। नेक्स्ट आता है बॉडी पर देखिए इस टाइप की एलर्जी हो जाती है या शरीर पर इस टाइप के देखिए हाइप्स बन जाते हैं, मतलब कि लाल लाल रंग के चकत्ते बन जाते हैं। तो इन केसेस में मॉन्टेर एलसी का यूज़ किया जाता है। अब यहाँ पर जान लेते हैं मॉन्टेर एलसी के डोज के बारे में। अगर बच्चा देखिए 2 साल से कम की एज का है तो उसको मॉन्टेर एलसी नहीं देना होता है। अगर बच्चे की एज 2 साल से 12 साल के बीच में होती है तो उसको मॉन्टेर एलसी किड सिरप देते हैं। मॉन्टेर एलसी किड सिरप में 4 मिलीग्राम मोंटिलुकास्ट और 2.5 मिलीग्राम लिवोसिट्राज़ाइन होता है। तो 2 साल से लेकर 12 साल के बच्चे को मैक्सिमम पर डे इसको 5 ml ये देना होता है और 5 ml की सिंगल डोज ही पेशेंट को दे सकते हैं। इसके बाद अगर पेशेंट की एज 12 साल से अधिक है तो यहाँ पर मॉन्टेर एलसी टैबलेट का यूज़ कर सकते हैं। तो सोते टाइम एक टैबलेट मॉन्टेर एलसी की पेशेंट को दे सकते हैं। अब जान लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। तो वैसे तो इसके और भी सारे साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, लेकिन जो इसका एक मेन साइड इफ़ेक्ट है वो है ड्रोजीनेस, मतलब कि स्लीपिंग। मॉन्टेर एलसी को लेने के बाद पेशेंट को नींद आनी शुरू हो जाती है। पेशेंट लेजीनेस सा फील करता है। ओके, थैंक यू।